हेलो एवरीवन, वेलकम बैक टू अवर न्यू ब्लॉग। सो अभी निकल रहे हैं हम। तो ये हमारा अराउंड 8th 9th ब्लॉग है। हमने अभी न्यू ब्लॉग डालने चालू करा है, एज यू नो। सो ये हमारा 8th 9th ब्लॉग होगा। तो अभी हम जॉब के लिए निकल रहे हैं। ये है हमारी बाइक ट्राइम्फ स्पीड 400। जो नया आया हमारे चैनल पे उसके लिए बता देता हूँ। ये बाइक हमारी स्पीड 400 हमने अभी ली थी अराउंड 6 मंथ पहले, और अभी इसका कोल्ड स्टार्ट चल रहा है। कोल्ड स्टार्ट डन करके और फिर निकलते हैं। क्लीनिंग हमने कर ली है। बाय बाय चिक्को, बाय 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 दोस्त। क्या हाल है दोस्त? बाय बाय। हाँ, तो कोल्ड स्टार्ट डन करके निकल गए हम। और अभी हमारे साथ है मेरी सिस्टर, जिसको जॉब पे छोड़ना है। वो उसका रास्ते में ही पड़ता है, तो वो जाने के लिए वो डेली वैसे ऑटो से जाती है, पर मैं आज जा ही रहा था वैसे भी जल्दी कि अब शिफ्ट हो गई है मेरी। सेम टाइम की शिफ्ट है हमारी, तो मैं छोड़ देते हैं। और अभी कोल्ड स्टार्ट डन करके हम निकल गए हैं। बाइक में कुछ थोड़ी थोड़ी प्रॉब्लम आ रही हैं, कई सारी चीज़ें लग रही हैं मेरे को। ऐसा है कि पावर ड्रॉप कर रही है, ये बार बार बंद हो जाती है, और कई सारी चीज़ें हैं। इसके दोनों ब्रेक शू ऑलमोस्ट ख़त्म हो गए हैं। सिर्फ अभी कितनी चली है, अराउंड 5000 किलोमीटर समथिंग चली है। ये अंदर 5000, अभी 4724 किलोमीटर चली है। और जो कंपनी फिटेड ब्रेक शू थे इसके, वो ख़त्म हो गए हैं। और जो पहले नॉर्मल ब्रेक शू थे इसके पिछले वाले, वो तो इसके जो पहले कंपनी के साथ आए थे वो तो 560 किलोमीटर पे ही ख़त्म हो गए थे। फिर मैंने नए डलवाए थे कंपनी से ही, तो वो भी अब ऑलमोस्ट ख़त्म हो गए हैं। और इसके अगले ब्रेक शू भी पता ना क्या है, क्या क्वालिटी है। वैसे सिंटेड ब्रेक पैड हैं, ये बहुत कम यूज़ होते हैं, बहुत कम घिसते हैं, ऐसा कहते तो हैं, पर हमें पता नहीं है क्या सिचुएशन हुई है हमारी बाइक के साथ। और पिछले ब्रेक का तो यह है कि चलो पाँव रख के चला ली तो थोड़ा गिर जाएगा, पर अगले ब्रेक को तो वैसे भी आप टच करके भी नहीं चलाते। उसको तो आप जब नीड होती तभी यूज़ करते हैं। और वो अगर इतने जल्दी यूज़ हो रहे हैं तो फिर कुछ ना कुछ कंसर्न तो है इस चीज़ को लेके। सो अगर कोई टाइम से देख रहा है सो प्लीज़ इसका कोई सॉल्यूशन दे दो, क्योंकि अभी 6 महीने हुए हैं इसको लिए हुए बाइक को। मैंने मई में लिए, ये 6 नहीं 8 हो गए, मई में लिए। तो मई की 15 तारीख को। और अगर इतने दिन में ये प्रॉब्लम आ रही है तो फिर मेरे को आइडिया नहीं है क्या कह सकता हूँ मैं इसके बारे में। और इसके ब्रेक पैड कोई सस्ते नहीं है। इसके अगले ब्रेक पैड अराउंड 3000 के आते हैं, और पिछले ब्रेक पैड भी अराउंड 700 के आते हैं। सो ये थोड़ा बड़ा कंसर्न है, ऐसा नहीं है कि छोटा है, क्योंकि मेरे लिए तो बड़ा है। क्योंकि मैं जो इसको ऑन करता हूँ सिर्फ अपनी कमाई से करता हूँ। हालांकि कोई इधर से कोई इनकम आ नहीं रही है, सारा कुछ मेरे को अपनी जॉब से देखना पड़ता है। तो सारा कुछ अगर जो भी करना है, इसके ब्रेक पैड भी डलवाना है, तो वो मेरे को अपने आप से डलवाने पड़ेंगे। तो थोड़ा सोचो और कुछ इसका सॉल्यूशन हो ट्राइम्फ वालों तो प्लीज़ करो। भाई ने बाइक अच्छी बना रखी है, क्रैश गार्ड वगैरह लगा रखे हैं, हेलमेट का ग्राफिक्स देखो बढ़िया है, अच्छा लग रहा है। एंड 250 बजाज की पल्सर है, ये अच्छा करवा रखा भाई ने, थोड़ा देखने में तो बढ़िया लग रही है। हेलमेट भी बढ़िया है ग्राफिक वाला। ये एमएच के सामने का जाम है, जो अंडरपास है एमएच के सामने, वहाँ का जाम है। और अभी 11 बज रहे हैं, 11 बजे इतना जाम है यहाँ पर अंडरपास में सुबह के। तो किस टाइम निकलेगा बंदा घर से और किस टाइम काम पे पहुंचेगा, वो समझ में के बाहर है। जो जाम नहीं मिले, ऐसा कौन सा टाइम होगा? क्योंकि रात को भी मैंने देखा है यहाँ 11-11 बजे तक जाम रहता है।
क्योंकि बहुत ज़्यादा जाम है। और गुड़गांव में तो फिर भी थोड़ा ठीक है, दिल्ली में उससे ज़्यादा जाम है। सो पता नहीं कौन सा रास्ता ढूंढना पड़ेगा और नया आने के लिए, जो टाइम से निकल जाएं। और ये पीछे पार्किंग कर रखी है देखो टैक्सी वालों ने और ऑटो ने। एक तो इतना वैसा जाम है और यहाँ पार्किंग कर रखी है इन्होंने। इनको कोई चिंता नहीं, आराम से पाँव ऊपर करके बैठे हैं, कोई टेंशन नहीं है, सब सो रहे हैं। भाई कहीं और पार्क कर लो यार, पार्किंग में जाकर पार्क कर लो। तो ये थोड़ा जाम एज अ बाइकर हम तो निकल ही जाएंगे यार कम से कम साइड से। पार्किंग चेंज कर दी। पहले वहाँ जहाँ ये बस खड़ी है पहले वहाँ लगा देते थे। पता नहीं क्या डेली चेंज कर रहे हैं, ये खेल रहे हैं शायद, मेरे को ऐसा लगता है ऐसे हमारे साथ। कुछ समझ में नहीं आ रहा इनका क्या करना चाह रहे हैं ये पार्किंग का एम्बियंस वाले। कभी इधर कर देते हैं कभी इधर कर देते हैं, कोई सिचुएशन का समझ में आ नहीं रहा है क्या करना चाह रहे हैं ये। तो चलो पहुंच गए हैं हम, अभी मिलते हैं सीधा शाम को आपको मोटो ब्लॉग में। निकल रहे हैं अभी हम घर के लिए जॉब से। तो आपको ये ज़्यादातर यही पार्ट देखने मिलता है, आना जाना। कुछ नया करने का ट्राई कर रहे हैं हम भी, जल्दी करेंगे। और अभी हमारी बाइक का वार्म अप चल रहा है, रात को भी करते हैं हम जाने से पहले 1-2 मिनट चालू, और सुबह में भी करते हैं स्कूल आने से पहले। तो मैं तो कहता हूँ थोड़ा सा पहले स्टार्ट करके 1-2 मिनट थोड़ा सा वार्म अप कर लेना चाहिए जब आप जाओ तो। और अभी हम हैं पार्किंग में और यहाँ से निकल रहे हैं। तो कुछ रह तो नहीं गया, वो चेक कर लेते हैं, कुछ नहीं रहा है। पर्ची हमने दे दी है, पर्ची देने के बाद अब निकल रहे हैं हम सीधा। तो अभी निकल गए हम। और ये कुछ यहाँ का पार्किंग का एरिया है आसपास का, क्योंकि जो पहला पार्किंग थी वो पहले एम्बियंस के अंदर ही थी, तो अभी तो चेंज कर दी है। अपने बाकी सारे ब्लॉगों में भी बता चुका हूँ, पिछले 2-3 ब्लॉगों में, कि अभी चेंज कर दी है पार्किंग यहाँ पे। ये ओपन पार्किंग में आ गई है अब। व्यू देखो, यह है MCD टोल गुड़गांव और दिल्ली का, जो एम्बियंस के पास पड़ता है। और यहाँ का रात का व्यू देखो, अच्छा लग रहा है, खुला खुला, थोड़ा सा खुला एरिया देख के यहाँ। अभी तो यहाँ जाम नहीं रहता, पर बहुत ज़्यादा जाम रहता है। पता आज तो मिला नहीं है क्या, पर यहाँ काफ़ी जाम मिलता है। तो आज हम शायद अच्छी टाइम से निकल गए और हमारी आज किस्मत भी अच्छी थी जो हमें जाम नहीं मिला यहाँ पर। और होप करते हैं आगे भी ना ही मिला तो अच्छा है। और अभी हमें अपनी सिस्टर को पिक करना है, तो वहाँ से पिक करके फिर निकलेंगे घर के लिए। और यहाँ से कुछ ही दूर रह गया है, बस 1-1.5 किलोमीटर और है यहाँ से। 1.5 किलोमीटर के बाद हमको अपनी सिस्टर को पिक करना है। और ये भाई देखो खींचते हुए पूरी अब पल्सर को बढ़िया तरीके से। पिक करके निकल गए हैं हम अभी। और अपनी सिस्टर को हमने पिक कर लिया यहाँ से। करीब 10 मिनट हमको खड़ा होना पड़ा होगा, नहीं तो अच्छा 12 मिनट में पहुँच गए सुबह। और ना तो तुझे कितना टाइम लगे आने में, तुझे कितना टाइम लगे आने में? अच्छा आधे घंटे से ज़्यादा लग जाता तेरे को आने में, फिर तो सही टाइम से पहुंच गए। और पिक कर लिया है, जा रहे हैं घर के लिए, निकल गए।
बोला थी 8 बजे आना है, न 10 मिनट और लेट आई है, 10-12 मिनट। आराम से। अभी पहुंच गए हम घर पे, बस आ ही चुके। सो अभी टाइम थोड़ा सा ज़्यादा लग गया था इसमें आने जाने में भी, सिस्टर को पिक करने में थोड़ा लेट भी हो गए हम आज। और अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी है तो फिर वीडियो को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब टू आवर चैनल।